अच्छा गाइस, अगर मैं आपसे पूछूं इस दुनिया का सबसे खतरनाक जानवर कौन सा है, तो आप लोग सोच रहे होंगे शेर, चीता या फिर जहरीले सांप। मगर मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, वो जानवर मात्र आपकी पेन की निब जितना बड़ा है। नहीं पता? कोई बात नहीं। ऐसी अमेजिंग जानकारी के लिए तो आपने केएस ज्ञान चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है। चलिए मैं आपको बताता हूँ। दुनिया का सबसे खतरनाक जानवर मच्छर है। अब आप लोग सोच रहे होंगे इतना सा मच्छर क्या कर लेता है, तो आपकी जानकारी के लिए बता दूं, इस मच्छर से होने वाली बीमारियों के कारण हर साल पूरी दुनिया में लगभग 10 लाख लोगों की मौत हो जाती है। इसी कारण मच्छर को वर्ल्ड्स मोस्ट डेडलीस्ट एनिमल का टाइटल भी दिया गया है। आपको जानकारी कैसी लगी अपनी राय कमेंट में जरूर दें, और ऐसे ही अमेजिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो में। टिल देन कीप स्माइलिंग।